ये अब हमारा साउंड आईसी खराब है, तो इस चीज़ को अब हमको कंफर्म होना है। तो इस चीज़ को कंफर्म होने के लिए हमको क्या करना है, देखिए यहाँ पर हमको 12 वोल्टेज देखने को मिलेगा, मतलब कि इसमें 12 वोल्टेज जा रहा होगा। यहाँ पर चेक कर लेते हैं, यहाँ पर भी हमको 12.28 वोल्टेज देखने को मिल रहा है, मतलब प्ले करेंगे। देखिए इसका ये रहा साउंड आईसी, और देखिए जैसे ही हम इसमें साउंड आईसी को चेंज किए, इसमें देखिए साउंड आने लगा। और देखिए इसको हम कम करते हैं, देखिए ये काम भी हो रहा है। देखिए साउंड भी हमारा कम हो रहा है, साउंड भी हमारा। फ्रेंड स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में। तो देखिए आज हमारे पास एक एफएनडी का टावर होम थिएटर रिपेयर होने के लिए आया है। इसमें प्रॉब्लम यह है, इसमें सप्लाई आ रहा है लेकिन इसमें से कोई भी साउंड हमको सुनने को नहीं मिल रहा है। कस्टमर का कंप्लेन ये है। सबसे पहले हम आपको इसका मॉडल नंबर भी दिखाएंगे। मॉडल नंबर दिखाने से पहले हम आपको सबसे पहले इसमें प्रॉब्लम से मिला देते हैं। देखिए ये रहा इसका मेन लीड को सबसे पहले हम अपने बोर्ड में कनेक्ट कर दिए। बोर्ड में कनेक्ट करने के बाद देखिए इसका यहाँ पर स्टैंड बाई का एलईडी ग्लो कर गया। स्टैंड बाई का एलईडी ग्लो करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको एक पावर बटन आपको देखने को मिलेगा। इस पावर बटन को सबसे पहले प्रेस करना है। इसको हम जैसे ही प्रेस करेंगे यहाँ पर मोड सिलेक्ट का ऑप्शन आ जाएगा। तो हमको तो इसको ब्लूटूथ पर सिलेक्ट करना है, क्योंकि हमको ब्लूटूथ से ही इसमें साउंड देकर और चेक करना है। तो देखिए हम इसको सोर्स बटन को प्रेस करेंगे। देखिए सोर्स बटन को प्रेस किए, AUX पर आ गया। हम इसको फिर से ब्लूटूथ पर लाकर हम आपको दिखाते। देखिए ये BT पर आ गया। अब BT पर आने के बाद हम अपने फ़ोन से, देखिए ये रहा हमारा फ़ोन। इस फ़ोन से सबसे पहले इसको कनेक्ट कर लेते हैं। इस फ़ोन से सबसे पहले हम कनेक्ट करके और आपको इसमें एक सॉन्ग प्ले करके भी दिखाते। देखिए फ्रेंड्स हम इसको ऑलरेडी पहले भी कनेक्ट कर चुके हैं। देखिए यहाँ पर FND करके, देखिए ये डिस्कनेक्ट हो गया। देखिए यहाँ पर FND करके ये कनेक्ट हो गया। देखिए इसका मॉडल नंबर यहीं पर लिख रहा है FND T60X करके इसका मॉडल नंबर होगा शायद। अब देखिए इसमें हम एक NCS सॉन्ग को प्ले कर देते हैं। देखिए हम इसमें NCS सॉन्ग को प्ले कर दिए। देखिए यहाँ से हम वॉल्यूम को भी कम ज़्यादा कर दिए। देखिए यहाँ पर हमारा वॉल्यूम फुल है। देखिए हमारा यहाँ पर वॉल्यूम फुल है। यहाँ से भी हम आपको वॉल्यूम बढ़ाकर दिखाते हैं। देखिए यहाँ पर ये हमारा वॉल्यूम 30 तक हम ले जाते हैं। देखिए यहाँ पर ये हमारा वॉल्यूम 30 तक भी गया, लेकिन इसमें थोड़ा सा भी हमको साउंड सुनाई देखने को नहीं दे रहा है। अब इसमें क्या खराबी है? क्या इसका स्पीकर खराब है, या फिर इसके मदरबोर्ड में किस दिक्कत है, या फिर क्या इसका आईसी खराब है? अब इस चीज़ को हम एक बार चेक करेंगे और इसको फाइंड आउट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स इस टाइप का टावर होम थिएटर ज़्यादातर यूट्यूब पर आपको इस टाइप का वीडियो कहीं भी रिपेयर देखने को नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले हम इसको फटाफट खोलते हैं। फटाफट खोलने के बाद इसको स्टेप बाय स्टेप रिपेयर करने का कोशिश करेंगे। क्या ये रिपेयर हो पाता है या फिर रिपेयर नहीं हो पाता है? तो देखिए फ्रेंड्स वैसे तो ये होम थिएटर काफ़ी कॉस्टली आता है, समथिंग 15,000 के समथिंग ये होम थिएटर का रेट है। तो आप इसको रिपेयरिंग चार्ज भी आप इसका अच्छा खासा ले सकते हैं कस्टमर से। तो सबसे पहले हम इसका बैक कवर को ओपन कर लेते हैं। बैक कवर को ओपन करने के बाद फिर हम आपको दिखा देते हैं कि हम अपना सॉन्ग को बंद कर देते हैं, सप्लाई को निकाल देते हैं। सप्लाई निकालने के बाद अब अपना फ़ोन को स्टैंड पर सेट करने के बाद और इसको खोलकर फिर हम आपको दिखाते हैं। तो देखिए हम इसका सारा पेज को खोल दिए। सारा पेज खोलने के बाद अब हम इसके मदरबोर्ड को बाहर निकालते हैं, क्योंकि इसके मदरबोर्ड में ही कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होगा। मदरबोर्ड में प्रॉब्लम होगा या तो फिर इसका स्पीकर में प्रॉब्लम होगा। तो सबसे पहले कुछ लोग के दिमाग में ऐसा जाएगा कि हो सकता है सर इसका स्पीकर खराब हो गया होगा। तो देखिए सबसे पहले हम आपको इसका स्पीकर ही चेक करके दिखाते हैं। देखिए ये रहा इसका स्पीकर का कनेक्टर। देखिए ये रहा इसका स्पीकर का कनेक्टर। अब स्पीकर का कनेक्टर पर सबसे पहले हम आपको कंटिन्यूटी इसका चेक करा देते हैं, क्या इसका कंटिन्यूटी रहता है। तो देखिए आप मीटर पर हमारा ध्यान दें। देखिए जैसे ही हम इसको यहाँ पर टच कर रहे हैं तो देखिए यहाँ पर हमारा मीटर 4 ओम, देखिए 4.5 ओम रीडिंग शो कर रहा है। मतलब इससे ये पता चला कि ये हमारा जो स्पीकर का कनेक्टर है और ये जो हमारा स्पीकर है ये हमारा स्पीकर प्रॉपर ओके है। जब स्पीकर हमारा प्रॉपर ओके है तो इसमें आखिर समस्या कहाँ से है, अब इस चीज़ को हम एक बार फाइंड आउट करेंगे। तो इस चीज़ को फाइंड आउट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? इस चीज़ को फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले आपको इसमें सप्लाई को चेक करना होगा। क्या इसमें जितना सारा सप्लाई देखने को मिल रहा है, इसमें सारा सप्लाई देखने को मिल रहा है या फिर नहीं? देखिए इसमें दो ऑलरेडी हमको बक कन्वर्टर देखने को मिल रहा है। देखिए यहाँ पर एक बक कन्वर्टर देखने को मिल रहा है बड़ा वाला, और यहाँ पर एक छोटा वाला बक कन्वर्टर देखने को मिल रहा है। तो चलिए सबसे पहले हम इसमें सप्लाई को चेक कर देते हैं। देखिए इसमें आपको कुछ रेगुलेटर आईसी देखने को मिलेगा। देखिए इस रेगुलेटर, यहाँ पर ये जो रेगुलेटर आईसी लगा था, हो सकता है यहाँ पर ये रेगुलेटर आईसी खराब हो जाने के कारण यहाँ पर एक किसी टेक्नीशियन द्वारा मॉड्यूल लगा दिया गया है। तो देखिए ये यहाँ पर ये मॉड्यूल लगाया गया है। यहाँ पर आपको एक रेगुलेटर आईसी देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पर भी एक आपको रेगुलेटर आईसी देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पर आपको एक मेमोरी आईसी देखने को मिल रहा होगा। और देखिए यहाँ पर एक रेगुलेटर आईसी ऑलरेडी पहले से लगा हुआ था, तो इसके जगह पर भी एक बक कन्वर्टर लगा दिया गया है। और यहाँ पर भी आपको एक छोटा सा रेगुलेटर आईसी देखने को मिल रहा है। पता नहीं ये कितना वोल्ट का है, इस चीज़ को अब हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम अपना मीटर को डीसी रेंज पर रखेंगे। डीसी रेंज पर रखने के बाद सबसे पहले हम इसमें सप्लाई को दे देते हैं।
देखिए अब हम सप्लाई दे दिए, देखिए जैसे ही हम इसमें यहाँ पर सप्लाई दिए, देखिए जैसे ही हम यहाँ पर इसमें सप्लाई दिए तो देखिए यहाँ पर एक लाइट ग्लो करने लगा, मतलब इससे ये पता चल रहा है कि इसमें सप्लाई हमारा इन हो गया। अब जब सप्लाई इन हो गया तो अब हमको क्या चेक करना है, अब हमको इसमें सारा का सारा वोल्टेज को चेक कर लेना है, क्या इसमें जितना वोल्टेज हमको रिक्वायर्ड है उतना वोल्टेज हमको देखने को मिल रहा है या फिर नहीं। तो देखिए सबसे पहले इसमें आप जान लें, इसमें 24 वोल्ट का एसएमपीएस लगाया गया है कंपनी के द्वारा। सबसे पहले हम अपना मीटर को थोड़ा सा सेट कर लेते हैं। देखिए हम अपना मीटर को बढ़िया से सेट कर दिए ताकि हम आपको क्लियर दिखा सके। देखिए जैसा कि हम आपको बताया है इसमें एक पावर सप्लाई लगाया गया है। पावर सप्लाई 220 वोल्ट को 24 वोल्ट में कन्वर्ट करेगा। देखिए यहाँ पर एक कनेक्टर देखने को मिल रहा है रेड और ब्लैक, यहाँ पर हमको 24 वोल्टेज सप्लाई देखने को मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर 23.96 वोल्टेज हमको देखने को मिल गया, मतलब इसमें 24 वोल्टेज इन हो रहा है। अब जब 24 वोल्टेज इन हो रहा है तो अब देखिए इस बक कन्वर्टर से देखिए यहाँ पर ये जो 24 वोल्टेज इन हो रहा है, यहाँ से 24 वोल्टेज अब 12 वोल्टेज में तब्दील हो जाएगा। देखिए यहाँ से ये 24 वोल्टेज जो है हमारा, हम ग्राउंड को यहीं पर छोड़ देंगे क्योंकि ग्राउंड सबका कॉमन होता है। देखिए यहाँ पर ये जो 12 वोल्ट है, यहाँ पर ये 24 वोल्ट से यहाँ पर ये बक कन्वर्टर के द्वारा यहाँ पर हमको 12 वोल्टेज देखने को मिलेगा। देखिए ये जो 24 वोल्ट है, यहाँ पर ये 24 वोल्टेज अब 12 वोल्ट में यहाँ पर तब्दील हो जाएगा, क्योंकि इस बक कन्वर्टर से 12 वोल्टेज 24 वोल्टेज को 12 वोल्टेज बना दिया गया है। और ये 12 वोल्टेज कहाँ जा रहा है, अब हम इस चीज़ को समझा देते हैं। देखिए यहाँ पर ये जो 12 वोल्टेज हमको देखने को मिल रहा है, अब ग्राउंड हम कहीं दूसरा जगह रख लेते हैं। देखिए हम ग्राउंड इसको यहाँ पर रख लेते हैं। देखिए यहाँ पर हमको 12 वोल्टेज देखने को मिल गया। देखिए यहाँ पर हमको 12 वोल्टेज देखने को मिल गया, 12.48 वोल्टेज देखने को मिल गया। अब देखिए अब 12 वोल्टेज यहाँ पर आपको एक रेगुलेटर आईसी और देखने को मिल रहा होगा। देखिए यहाँ पर ये जो आपको रेगुलेटर आईसी देखने को मिल रहा है, इस रेगुलेटर आईसी पर आप फोकस कीजिएगा तो यहाँ पर आपको 7809, देखिए हम थोड़ा सा जूम करने का प्रयास करते हैं। देखिए यहाँ पर आपको 7809, देखिए यहाँ पर 7809 आपको देखने को मिल रहा होगा। ये 7809 का क्या काम है, ये 12 वोल्टेज को 9 वोल्टेज में तब्दील करता है। तो देखिए इसके यानी कि फर्स्ट नंबर पिन पर 12 वोल्टेज हमको देखने को मिलेगा। देखिए इसका फर्स्ट नंबर पिन पर हमको 12 वोल्टेज देखने को मिलेगा। इसका 2 नंबर पिन ग्राउंड हो गया और इसका 3 नंबर पिन से हमको 9 वोल्टेज आउटपुट देखने को मिलेगा। देखिए इसके 3 नंबर पिन पर हमको 9 वोल्टेज आउटपुट देखने को मिल गया। ये 9 वोल्टेज जब हमारा रेगुलेटर आईसी आउट कर रहा है तो ये तो हमारा रेगुलेटर आईसी प्रॉपर ओके है, क्योंकि इसका काम ही है 12 वोल्टेज को 9 वोल्टेज में तब्दील करना। यहाँ तक हमारा सप्लाई ओके है। अब देखिए यही 9 वोल्टेज इस बक कन्वर्टर, यहाँ पर आपको एक बक कन्वर्टर या फिर आप इसको रेगुलेटर आईसी बोल सकते हैं, ये 9 वोल्टेज इसके फर्स्ट नंबर पिन पर हमको देखने को मिलेगा। देखिए यही 9 वोल्टेज इसके फर्स्ट नंबर पिन पर हमको देखने को मिल गया। यहाँ पर हमको 9 वोल्टेज प्रॉपर देखने को मिल गया, मतलब कि यहाँ से इस 7809 से आउटपुट सप्लाई इस यहाँ पर आपको एक 7805 रेगुलेटर आईसी देखने को मिलेगा। यहाँ पर भी आप नंबर देखिएगा तो यहाँ पर भी आपको कुछ नंबर देखने को मिलेगा। यहाँ पर ये 5 वोल्टेज ही आउटपुट कर रहा होगा हमारे हिसाब से। देखिए यहाँ पर 9 वोल्टेज तो आउट हो रहा है, इसके 2 नंबर पिन से हमको कुछ वोल्टेज आउट देखने को मिलेगा। तो देखिए इसका 2 नंबर पिन से जैसा कि हम आपको बता रहे हैं, यहाँ पर हमको 5 वोल्टेज ही आउटपुट देखने को मिल गया, मतलब यहाँ पर हमारा 5 वोल्टेज भी प्रॉपर देखने को मिल गया। मतलब हमारा 9 वोल्टेज 5 वोल्टेज और 12 वोल्टेज प्रॉपर ओके देखने को मिल रहा है। 9, 12 और 5 वोल्टेज देखने को मिल गया। तो अब हमको क्या देखना है, अब हमको इसमें ये देखना है कि इस मेमोरी आईसी को 3.3 वोल्ट, इस मेमोरी आईसी को चलने के लिए 3.3 वोल्ट की आवश्यकता होती है। और इसको यहाँ पर ये जो मेन आईसी है, इस मेन आईसी को भी चलने के लिए 3.3 वोल्ट और 1.2 वोल्ट या फिर 1.8 वोल्ट की आवश्यकता होती है। तो हम इस मेमोरी आईसी के 8 नंबर पिन पर एक बार वोल्टेज को चेक कर लेंगे, 3.3 वोल्टेज हमको देखने को मिल रहा है या फिर नहीं। तो देखिए इस मेमोरी आईसी के 8 नंबर पिन पर हमको 3.3 वोल्टेज देखने को मिल गया। ये बक कन्वर्टर के द्वारा ही इस 3.3 वोल्ट इस मेमोरी आईसी को जा रहा है। तो देखिए इस पिन से यानी कि इसके 1 नंबर पिन से यहाँ पर हमको 12 वोल्टेज देखने को मिलेगा। इसके 1 नंबर पिन पर 12 वोल्टेज हमको देखने को मिल गया। इसके 2 नंबर पिन पर 3.3 वोल्टेज हमको देखने को मिल गया। ये प्रॉपर ओके है और यही सप्लाई इस मेमोरी आईसी के 8 नंबर पिन पर जा रहा है, मतलब कि 5 वोल्ट, 12 वोल्ट, 9 वोल्ट और हमारा 3.3 वोल्टेज भी बन रहा है। यहाँ पर एक बक कन्वर्टर हमको देखने को मिल रहा है काफ़ी छोटा सा। इस बक कन्वर्टर से शायद हमको 1.8 वोल्ट या फिर 1.2 वोल्टेज आउटपुट देखने को मिलना चाहिए, क्योंकि 1.2 वोल्ट इस मेन आईसी का कोर वोल्टेज होता है और 3.3 वोल्ट इस मेमोरी आईसी को चलने के लिए और मेन आईसी को चलने के लिए होता है। तो देखिए इसके इस नंबर पिन से या फिर इस नंबर पिन से हमको कुछ वोल्टेज देखने को मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर हमको 1.28 वोल्टेज प्रॉपर ओके देखने को मिल गया। 1.28 वोल्टेज हमको प्रॉपर ओके देखने को मिल गया। मतलब इससे ये पता चल रहा है कि इस बोर्ड का जितना भी सारा हमको रिक्वायर्ड वोल्टेज है, उतना सारा का सारा हमको रिक्वायर्ड वोल्टेज देखने को मिल रहा है। यहाँ पर जितना भी हमको सप्लाई देखने को मिलना चाहिए इस बोर्ड को चलने के लिए, उतना सारा का सारा सप्लाई हमको प्रॉपर ओके देखने को मिल रहा है। उसके बावजूद भी इसमें हमको कोई भी साउंड आउटपुट देखने को नहीं मिल रहा है। अब आखिर क्या समस्या है, इस चीज को अब एक बार चेक करेंगे। देखिए अब ये समस्या का 2-3 एक जगह से और हो सकता है, एक जगह क्या हो सकता है, 1 या 2 जगह और हम इसको कह सकते हैं। देखिए यहाँ पर आपको एक साउंड आईसी देखने को मिल रहा होगा। देखिए यहाँ पर एक आपको साउंड आईसी देखने को मिल रहा होगा। हो सकता है इस साउंड आईसी को 12 वोल्टेज, 3.3 वोल्टेज, 5 वोल्टेज नहीं मिल रहा होगा।
इसी के कारण हो सकता है साउंड हमारा साउंड आईसी कोई भी आउटपुट सप्लाई हमको देखने को, यानी कि कोई भी आउटपुट हमको साउंड देखने को नहीं दे रहा हो। तो अब इस चीज़ को चेक करने के लिए हमको क्या करना है, यहाँ पर ये जो लगा हीटसिंक है, इस हीटसिंक को सबसे पहले हमको खोल लेना है। इस हीटसिंक को खोलने के बाद हम कुछ यहाँ पर आपको कुछ रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। देखिए हम आपको दिखाते हैं। देखिए यहाँ पर आपको कुछ रेजिस्टेंस इसके इस मेन आईसी के, मेन आईसी बोल रहे हैं, इसके साउंड आईसी के अगल बगल कुछ रेजिस्टेंस और कुछ पीएफ हमको देखने को मिलेगा। इस रेजिस्टेंस और पीएफ पर हमको सारा का सारा वोल्टेज को चेक कर लेना है। क्या इसके रेजिस्टेंस और पीएफ पर ही वोल्टेज को चेक कीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा इसको इसमें मेन इसके साउंड आईसी को सप्लाई देखने को मिल रहा है या फिर नहीं, क्योंकि इस रेजिस्टेंस और पीएफ के ही लाइन में मेन यानी कि साउंड आईसी को सप्लाई जाता है। तो अब हम इसमें से सप्लाई को निकाल देते हैं। सप्लाई निकालने के बाद अब हम क्या करते हैं, सप्लाई देखिए सबसे पहले निकाल देते हैं। सप्लाई निकालने के बाद यहाँ पर ये जो दो पेच है, इस हीटसिंक में दो पेच लगाया गया है। इस हीटसिंक में दो पेच लगाया गया है। अब इस हीटसिंक को सबसे पहले हमको खोल लेना है। ठीक है, क्योंकि हीटसिंक को हम जब तक नहीं खोलेंगे तब तक हम इसमें बढ़िया से कुछ भी चीज़ को चेक नहीं कर पाएंगे और इसमें क्या खराबी है उस चीज़ को हम कंफर्म नहीं हो पाएंगे। देखिए हम इसका पेज को खोल दिए। पेज खोलने के बाद इसमें ये जो हीटसिंक लगा हुआ है और इसमें जो मेमोरी आईसी बोल रहे हैं, साउंड आईसी जो लगा हुआ है, इस साउंड आईसी को भी एक बार चेक कर लेंगे। देखिए इसमें आपको SMD आईसी देखने को मिल रहा होगा। इसमें आपको SMD आईसी देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पर हम आपको दिखाने का प्रयास करते हैं। काफ़ी ये छोटा सा आईसी है। देखिए इसमें काफ़ी आपको छोटा सा आईसी देखने को मिल रहा है और इसका हम आपको नंबर भी बताने का प्रयास करते हैं। देखिए इसमें नंबर देखने को मिल रहा है इसमें TA5342J करके इसमें हमको साउंड आईसी देखने को मिल रहा है। देखिए TA5342 करके यहाँ पर ये जो साउंड आईसी इसमें लगा हुआ है। तो क्या ये अब हमारा साउंड आईसी खराब है? तो इस चीज़ को अब हमको कंफर्म होना है। तो इस चीज़ को कंफर्म होने के लिए हमको क्या करना है, इस चीज़ को कंफर्म होने के लिए देखिए यहाँ पर देखिए जैसा कि हम आपको बताएं, देखिए जैसा कि हम आपको बताएं, थोड़ा सा इसको जूम कर लेते हैं। देखिए जैसा कि हम आपको बताएं, यहाँ पर इसके लाइन में देखिए इसके जस्ट बगल में आपको कुछ देखिए यहाँ पर कुछ ट्रैक आपको देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पर कुछ ट्रैक आपको देखने को मिल रहा है। इस रेजिस्टेंस और पीएफ के द्वारा ही इसमें सप्लाई जा रहा होगा। इस रेजिस्टेंस और पीएफ के द्वारा ही सप्लाई इसमें जा रहा होगा। अब इसमें हम क्या करेंगे, कुछ रेजिस्टेंस और पीएफ पर वोल्टेज को चेक कर लेंगे। कुछ रेजिस्टेंस और पीएफ पर यानी कि बारी बारी से हम इसके रेजिस्टेंस और पीएफ पर वोल्टेज को चेक कर लेंगे। अगर यहाँ पर वोल्टेज जा रहा होगा तो हम जान लेंगे कि इसका मेमोरी इसके साउंड आईसी पर सप्लाई जा रहा है, और इसके साउंड आईसी पर सप्लाई नहीं जा रहा होगा तो हम उसका भी सोल्यूशन निकालने का कुछ ना कुछ कोशिश करेंगे। तो देखिए अब हम फिर से इसमें सप्लाई दे देते हैं। देखिए अब हम फिर से इसमें सप्लाई दे दिए, जैसा कि हम आपको बताया है इसमें सप्लाई दे दी है। और सप्लाई देने के बाद देखिए यहाँ पर लाइट हमारा ग्लो करने लगा। अब देखिए फिर से हम आपको यहाँ पर एक बार 12 वोल्टेज को चेक कराते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा 12 वोल्टेज प्रॉपर ओके हो गया। देखिए अब यहाँ पर हम सबसे पहले सारा A to Z लगातार पीएफ पर हम वोल्टेज को चेक करते जाएंगे कि यहाँ पर हमको कुछ वोल्टेज देखने को मिल रहा है या फिर नहीं। तो देखिए यहाँ पर अभी हमको कोई वोल्टेज देखने को नहीं मिल रहा है। यहाँ पर देखिए जो भी पीएफ होगा, देखिए इसमें आपको कुछ पीएफ भी देखने को मिल रहा होगा। थोड़ा सा हम और जूम कर लेते हैं। देखिए थोड़ा सा हम और जूम कर लिए। देखिए इसमें आपको कुछ पीएफ देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पर एक पीएफ, दो पीएफ, 3 4 5 6। देखिए इसका एक पिन किसी सप्लाई से जुड़ा होगा और दूसरा पिन ग्राउंड के साथ जुड़ा हुआ होगा। तो हमको क्या चेक करना है, एक साइड इसमें सप्लाई देखने को मिलेगा और दूसरा साइड हमको कोई भी सप्लाई देखने को नहीं मिलेगा। तो देखिए जैसा कि हम आपको बताएं, इस साइड कोई भी सप्लाई देखने को नहीं मिल रहा है। दूसरा साइड देखिए यहाँ पर हमको 12 वोल्टेज देखने को मिलेगा, मतलब कि इसमें 12 वोल्टेज जा रहा होगा। यहाँ पर चेक कर लेते हैं। यहाँ पर भी हमको 12.28 वोल्टेज देखने को मिल रहा है, मतलब कि इसके आईसी में 12 वोल्टेज इन हो रहा है। देखिए यहाँ पर हमको 2.2 वोल्टेज देखने को मिल रहा है। यहाँ पर हम एक बार वोल्टेज चेक करते हैं। यहाँ पर कुछ भी वोल्टेज देखने को नहीं मिल रहा है। यहाँ पर चेक करते हैं, इसके पीएफ पर चेक करते हैं कि हमको पीएफ पर ही सिर्फ और सिर्फ इसका वोल्टेज को चेक करना है, क्या इसके पीएफ पर हमको कोई भी वोल्टेज देखने को मिल रहा है या फिर नहीं। कुछ पीएफ पर आपको वोल्टेज देखने को मिलेगा। देखिए इसके साउंड आईसी में 3.2 वोल्टेज भी जा रहा है। यहाँ पर हम एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पर 12 वोल्टेज भी जा रहा है। यहाँ पर चेक करते हैं, यहाँ पर भी 12 वोल्टेज इन हो रहा है, मतलब कि इस साउंड आईसी में वोल्टेज तो इन हो रहा है। देखिए हम इसके 1 नंबर पिन पर चेक करते हैं। देखिए इसके 1 नंबर पिन पर 12 वोल्टेज इन हो रहा है। इसके 1 नंबर पिन पर 12 वोल्टेज इन हो रहा है। इसके लास्ट वाले पिन पर चेक करते हैं। देखिए इसके लास्ट वाले पिन पर भी 12 वोल्टेज इन हो रहा है। मतलब इससे ये पता चल रहा है, देखिए अब हम इसमें से सप्लाई को निकाल देते हैं। मतलब इससे ये पता चल रहा है कि इस साउंड आईसी में कहीं ना कहीं से वोल्टेज तो जरूर इन हो रहा है। देखिए इसमें 12 वोल्टेज 3.3 वोल्टेज हमको देखने को मिल रहा है, मतलब कि इस साउंड आईसी को सप्लाई मिल रहा है।
सप्लाई मिलने के बाद भी ये कोई भी हमको आउटपुट साउंड इसमें से कोई भी हमको सुनाई नहीं दे रहा है। मतलब इससे ये पता चल रहा है कि हो सकता है ये हमारा साउंड आईसी खराब हो गया होगा। अब हम 100% श्योर के साथ तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन 80% इस चांस है कि इसका साउंड आईसी चला गया है, मतलब साउंड आईसी इसका खराब हो गया है। तो अब हम क्या करते हैं, फटाफट से इसमें से इस साउंड आईसी को बाहर निकालते हैं। साउंड आईसी को बाहर निकालने के बाद हम अपने पास से एक साउंड आईसी को दूसरा निकालते हैं। सबसे पहले हम इसमें से साउंड आईसी को बाहर निकालते हैं, फिर हम आपको दिखाते हैं। तो देखिए हम इसमें से इस साउंड आईसी को बढ़िया तरीके से बाहर निकाल दे। देखिए हमारे पास हम शोल्डर के सहायता से ही इसको कितना बढ़िया से देखिए निकाल दिए। इसमें देखिए इसका कोई भी एक भी प्रिंट डैमेज नहीं है, ये काफ़ी बढ़िया तरीके से निकाल दिए। और इसको हम निकालने के बाद इसको बढ़िया से पहले पेट्रोल से वॉश किए। ये रहा इसमें ये जो पुराना जो साउंड आईसी इसमें लगा हुआ था, ये रहा इसका पुराना वाला साउंड आईसी। इसमें जैसा कि हम आपको बताया है, इसमें TA 5342 करके इसमें साउंड आईसी लगा हुआ था, ये SMD पैकेज में। और देखिए इसका प्रिंट काफ़ी बेहतर है, कोई भी एक भी ट्रैक इसका नहीं टूटा है और हम शोल्डर से ही इसको बढ़िया से बाहर निकाल दिए। अब देखिए हमारे पास सेम इसी नंबर का एक साउंड आईसी अवेलेबल है। देखिए हमारे पास सेम इसी नंबर का एक साउंड आईसी अवेलेबल है। हम आपको ऊपर बढ़िया से दिखाने का प्रयास करते हैं। देखिए सबसे पहले हम आपको इसका साउंड आईसी का नंबर दिखा देते हैं, किस नंबर का इसमें साउंड आईसी है। देखिए इसमें TAS 5342, देखिए TAS 5342 करके इसमें साउंड आईसी हमको देखने को मिल रहा है। जैसा कि हम आपको बताए हैं, इसमें TA 5342 करके इसमें साउंड आईसी देखने को मिल रहा है। तो देखिए हम सेम ये देखिए इसमें ये जो साउंड आईसी लगा हुआ है, हम इसके जगह पर अब ये नया वाला साउंड आईसी को सबसे पहले लगाते हैं। देखिए आपको साउंड आईसी लगाने से पहले आपको क्या चेक करना है, देखिए यहाँ पर आपको एक कटिंग देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पर एक डॉट आपको देखने को मिल रहा होगा, और यही डॉट देखिए यहाँ पर भी यहाँ पर इस बोर्ड में आपको ये डॉट देखने को मिल रहा होगा। तो ये डॉट को इस डॉट से आपको मैच करा देना है। देखिए इस डॉट को इस डॉट में आपको मैच करा देना है, और मैच कराने के बाद आपको बढ़िया से सोल्डरिंग कर देना है। देखिए ये काफ़ी इसका लेग पतला है, काफ़ी करीब है, तो ये आपको थोड़ा सा सोल्डरिंग करने में दिक्कत करेगा। तो हम इसको फटाफट लगा देते हैं। ये अब हम आपको लगाते वक्त तो नहीं दिखा पाएंगे, क्योंकि इसको लगाना थोड़ा सा टफ हो जाएगा सोल्डरिंग की सहायता से। तो हम सबसे पहले लगाते हैं, फिर हम आपको दिखाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हम इसमें बढ़िया तरीक़े से नया वाला आईसी को देखिए माउंट कर दिए। देखिए इसमें कितना बारीकी तरीके से हम नया वाला आईसी को माउंट कर दिया। देखिए इसका कोई भी ट्रैक आपस में शॉर्ट नहीं है। देखिए इस साइड से भी कोई भी ट्रैक आपस में शॉर्ट नहीं है, और देखिए दूसरा साइड से भी हम आपको दिखाने का प्रयास करते हैं। दूसरा साइड से भी कोई भी ट्रैक आपस में टच नहीं है। यहाँ पर ये जो दो पिन आपस में टच आपको देखने को मिल रहा है, ये दोनों एक ही प्रिंट है, इसी के कारण आपको ऐसा देखने को मिल रहा है। उससे कोई दिक्कत नहीं है। देखिए ये रहा इसका पुराना वाला आईसी। देखिए ये रहा इसका पुराना वाला आईसी, जो कि इसमें खराब पड़ा था और इसी के कारण इसमें शायद साउंड नहीं आ रहा था। तो देखिए अब इसमें जो कनेक्शन निकला था, इसमें हम जो कनेक्शन ये वाला निकाले थे, मेन लाइन का कनेक्शन निकाले थे, ये स्पीकर का जैक निकाले थे, और यहाँ पर ये 12 वोल्ट का जैक को, यानी कि 24 वोल्ट का जैक को निकाले थे, ताकि हम आईसी को बढ़िया से इंस्टॉल कर सके। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले अब हम इसमें सप्लाई को देते हैं। सप्लाई देने के बाद हम क्या करेंगे, सप्लाई देने के बाद सबसे पहले इसमें हम एक बार साउंड को चेक करते हैं, क्या इसमें साउंड हमारा आया या फिर और भी कहीं इसमें दिक्कत है। तो देखिए सबसे पहले हम इसमें सप्लाई को देते हैं। देखिए सबसे पहले हम इसमें सप्लाई दे दिए। सप्लाई देने के बाद हम इधर चेक करते हैं क्या इसके पैनल पर कोई लाइट आया। तो देखिए इसका स्टैंड बाई लाइट आ गया। अब यहाँ से देखिए हम इसको ऑन करते हैं। देखिए हम इसको यहाँ से जैसे ही ऑन करेंगे, यहाँ पर ये ब्लूटूथ मोड पर खुद ब खुद आ जाएगा। अब देखिए ये हमारे इस फ़ोन से पहले से ही कनेक्ट था, तो अगर इसका ये ब्लूटूथ खुला होगा तो ये आसानी के साथ कनेक्ट हो गया होगा। देखिए FND T60X करके इसका मॉडल नंबर है, ये ऑलरेडी कनेक्ट हो चुका है। तो हम एक बार इसको YouTube ओपन करेंगे। देखिए हम हमारा YouTube पहले से ही ओपन है। अब इसमें हम एक साउंड को प्ले करेंगे। देखिए इसका ये रहा साउंड आईसी, और देखिए जैसे ही हम इसमें साउंड आईसी को चेंज किए, इसमें देखिए साउंड आने लगा। और देखिए इसको हम कम करते हैं। देखिए ये काम भी हो रहा है। देखिए साउंड भी हमारा कम हो रहा है, साउंड भी हमारा फुल हो रहा है। और देखिए यहाँ से हम इसको बढ़ा रहे हैं तो साउंड भी बढ़ रहा है। अब देखिए इसका मतलब प्रॉब्लम क्या था, इसमें साउंड आईसी से प्रॉब्लम था। ये हमारा साउंड आईसी खराब, देखिए ये साउंड आईसी खराब हो जाने के कारण इसमें इस तरीके का प्रॉब्लम हमको देखने को मिल रहा था। तो सबसे पहले हम इसको बंद कर लेते हैं। बंद करने के बाद अब हम इसमें से सप्लाई को निकाल देते हैं। देखिए फिलहाल इसमें अभी हम हीटसिंक को नहीं लगाए हैं, तो अभी हम इसको ज़्यादा देर तक इसमें ऐसे ही बिना हीटसिंक का चलाएंगे तो ये क्या होगा, हमारा आईसी शॉर्ट होने का डर बना रहेगा। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसमें हीटसिंक को डालेंगे, यानी कि हीटसिंक कंपाउंड पेस्ट को डालेंगे, और उसके बाद इसके ऊपर हम हीटसिंक को लगाकर, और उसके बाद हम इसको एक बार फाइनल चेक करके दिखाएंगे। फिलहाल तो ये हमारा साउंड
सिस्टम बिल्कुल ओके हो गया। अब इसमें हम आपको सॉन्ग भी प्ले करके दिखा दिए। देखिए अगर आप पूरा यूट्यूब पर भी सर्च कर लीजिएगा तो आपको ऐसा वीडियो देखने को नहीं मिलेगा। इस टाइप का होम थिएटर में ज़्यादातर लोग साउंड आईसी को चेंज करने से डरते हैं, क्योंकि ये काफ़ी आईसी थोड़ा सा कॉस्टली आता है। आईसी कॉस्टली होने के कारण इसमें कोई भी जल्दी आईसी डालना नहीं चाहता। तो वो क्या करेंगे, किसी के पास जाइएगा तो वो पूरा मदरबोर्ड को ही चेंज कर देंगे और आपसे ज़्यादा खर्चा कर लेंगे, ज़्यादा खर्चा करा देंगे। तो हम क्या करते हैं, हम इसमें हीटसिंक का पाउंड पेस्ट को डालकर और इसको इसमें माउंट करके और इसको फुली असेंबल करके फिर हम आपको एक बार साउंड का क्वालिटी दिखाएंगे। हम फाइनली इस होम थिएटर को बढ़िया तरीके से कस लिए। इसका बैक पैनल जो कि खुला हुआ था, जिसके मदरबोर्ड में प्रॉब्लम था, और ये रहा इसका पुराना वाला आईसी जो कि इस आईसी के ख़राब हो जाने के कारण ये होम थिएटर हमारा नो साउंड में चला गया था। अब चलिए, जैसा कि हम आपको बताए हैं, इसको फुली असेंबल करके आपको एक साउंड टेस्ट आपको दिखाएंगे। तो देखिए सबसे पहले हम इसमें सप्लाई दे दिए। सप्लाई देने के साथ साथ देखिए इसमें आपको स्टैंड बाई का लाइट ग्लो आपको दिखाई दे रहा होगा। अब इसको हम पावर बटन से, देखिए यहाँ पर स्टैंड बाई बटन है, इसको ऑन करते हैं। हम ऑन किए, ये डायरेक्ट बीटी मोड पर चला गया और ये हमारे पहले से ही ये हमारे फ़ोन से कनेक्ट है, तो ये ऑटोमेटिक कनेक्ट हो गया होगा। देखिए हम आपको दिखाने का प्रयास करते हैं। देखिए एफेंडा T60X ऑडियो करके इसमें पहले से ही ये कनेक्ट है। अब ये देखिए पता नहीं कैसे ये फ्लाइट मोड में चला गया, ये शायद हमसे ही प्रेस हो गया होगा। अब चलिए इसमें आपको एक सॉन्ग प्ले करके दिखाते हैं। फिलहाल हम रात में वीडियो बना रहे हैं तो आपको हम फुल साउंड नहीं सुनाकर दिखाएंगे। देखिए हम इसको सॉन्ग प्ले करते हैं। देखिए हम इसको चेक करते हैं। देखिए ये इसमें साउंड भी हो रहा है। देखिए इसका हम साउंड कम कर रहे हैं। देखिए इसका साउंड भी कम हो रहा है। देखिए इसका साउंड भी कम हो रहा है, इसका साउंड भी हम आपको बढ़ाते हैं। इसका साउंड टेस्ट देखिए, ये रहा इसका स्पीकर, ये रहा इसका होम थिएटर। तो देखिए ये एक साउंड आईसी ख़राब हो जाने के कारण, देखिए ये एक साउंड आईसी ख़राब हो जाने के कारण ये हमारा होम थिएटर डेड कंडीशन में चला गया था। डेड कंडीशन, नो साउंड, डेड कंडीशन बोल रहे हैं, ये नो साउंड केस में चला गया था। और अगर आप कस्टमर से अगर आप इसको सर्विस सेंटर में ले जाएंगे तो सर्विस सेंटर वाले आपसे कम से कम 5 से 6 हज़ार का बिल बनाएंगे। और आप किसी बढ़िया टेक्नीशियन के पास जाएंगे तो वो हो सकता है इस होम थिएटर को रिपेयर कर दे। अगर उनके पास अच्छा खासा जानकारी हो तभी उनसे ये होम थिएटर का, इस टाइप का होम थिएटर रिपेयर हो पाए। अन्यथा अगर आप किसी लोकल टेक्नीशियन के पास जाएंगे तो उनसे ही तो ये कभी भी रिपेयर होने लायक नहीं है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा ये जानकारी अच्छा लगा हो तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसा जानकारी आपको पूरे यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।